तो पांचवा चैप्टर हिंद देश के निवासी जेनो स्वाध्याय सोलूशन प्रश्न एक प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहलू हिंद कैसी विविधताएं है तो जवाब हिंदवासी अलग अलग रंग और रूप के है उनके पहनावे अलग अलग है वे अलग अलग भाषा बोलते हैं वे अलग अलग धर्मों को मानते हैं इस प्रकार हिंद वासियों में अनेक प्रकार की विविधताएं है माला में कौन कौन से फूल एक रूप हुए हैं तो माला में बेला गुलाब जूही चंपा चमेली आदि तरह तरह के फूल एक रूप हुए हैं तो जो हिंद देश के निवासी कविता में किन नदियों का उल्लेख है तो हिंद देश के निवासी कविता में इन नदियों का उल्लेख है गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा और कावेरी नदियों से हमें क्या संदेश मिलता है तो हमारे देश में अनेक नदियां हैं उनके उद्गम स्थान अलग अलग है वे अलग अलग मार्गों से बहती है लेकिन अंत में वे सागर में मिलकर एक हो जाती है इन नदियों से हमें यह संदेश मिलता है कि जैसे नदियां अलग अलग होकर भी एक हो जाती है उसी तरह हम भारतवासी अलग अलग होने पर भी एक होकर रहे प्रश्न कोष्टक में जो शब्द समानार्थी नहीं है उस पर राउंड कीजिए और समानार्थी शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए तो पंथ राह रास्ता तो कहो समानार्थी नहीं पैर कुसुम पुष्प फूल तो क्यों समानार्थी कांटा अनुठा निराला अनोखा तो क्यों समानार्थी नहीं आम जन मनुष्य मानव तो कौन समानार्थी नहीं स्त्री हवे समानार्थी शब्द नु वाक्य बनावानु छे तो पेलू पंथ ये पंथ सरल नहीं है राह मुझे नई राह मिल गई रास्ता ये सीधा रास्ता है बीजू कुसुम ये चमेली का कुसुम है ये गुलाब का पुष्प है कितना छोटा फूल है

ઓપન કરશો લા પેજ ખુલે તમારો નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરશો અને ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખશો લા પેજ ખુલે એમાં પેડ કોર્સમાં જુદા જુદા પેડ પ્લાન એક્ઝામ પેપરમાં પેપરો 3 થી 12 માં 3 થી 12 ધોરણના વિડિયો તમને પ્રાપ્ત થશે તમારા મિત્રો દોસ્તોને તમે જાણ કરી શકશો વિષય પ્રમાણે પાઠવાય વિડિયો જોઈ શકશો ત્રીજું છે અનુઠા ય ચર્ચા કે લિયે અનુઠા વિષય હે અનોખા યે અનોખા મનુષ્ય હે निराला उनका हर ढंग निराला है जन कोटि-कोटि जन देवी का वंदन करते हैं मनुष्य जंगल में तरह-तरह के मनुष्य हैं मानव जिसमें मानवता हो वही मानव है तो विद्यार्थी मित्रों आ रितये सरस मजानु जे स्वाध्याय हेतु ए स्वाध्याय नो सॉल्यूशन आपने यहां जोयो तो खास तुम्हारा मित्रों दोस्तों ने शेयर करजो यहां सुधी रखिए अस्तु जय हिंद जय जै भारत